हरे भरे और बेहद खूबसूरत जंगल में एक बहुत बड़ा और मोटा भालू रहता था। उसका नाम था भोलू। भोलू का शरीर जितना भारी था, उसका दिल उतना ही साफ और मासूम था। उसके घने भूरे बाल सूरज की रोशनी में चमकते थे। जब वो चलता तो पत्ते सरसराने लगते और जमीन हल्की हल्की कांप जाती। जंगल के बाकी जानवर उससे थोड़ा डरते थे। खरगोश उसे देखते ही झाड़ियों में छिप जाते, हिरन दूर भाग जाते और बंदर पेड़ों भी ऊंची डालियों पर चढ़ जाते। सबको लगता था कि इतना बड़ा भालू जरूर गुस्सैल होगा, लेकिन सच तो ये था कि भोलू बहुत शांत स्वभाव का था। उसे किसी को डराना बिल्कुल पसंद नहीं था। भोलू को शहद बहुत पसंद था। वो सुबह सुबह नदी के किनारे टहलने जाता, फिर किसी पुराने पेड़ के नीचे बैठकर मीठे फलों का आनंद लेता। कभी कभी वो अकेला बैठकर आसमान को निहारता और सोचता, काश कोई मेरा दोस्त होता। एक दिन जंगल में एक नई समस्या खड़ी हो गई। पास की पहाड़ी से पानी तेजी से बहकर आ रहा था। बारिश कई दिनों से लगातार हो रही थी। नदी का पानी बढ़ गया और छोटे जानवरों के बिलों में घुसने लगा। सभी जानवर घबरा गए। एक नन्हा खरगोश जिसका नाम चिंकी था, अपने बिल में फंस गया। पानी तेजी से अंदर भर रहा था। वो जोर जोर से मदद के लिए चिल्लाने लगा। बाकी जानवर डर के मारे पास जाने की हिम्मत नहीं कर पा रहे थे। तभी भोलू वहां पहुंचा। उसने सबकी घबराई हुई आवाजें सुनी। बिना देर किए वो तेज कदमों से नदी की ओर बढ़ा। उसका भारी शरीर पानी में उतर गया, लेकिन वो डरा नहीं। उसने अपने मजबूत पंजों से मिट्टी हटाई और चिंकी को सावधानी से बाहर निकाल लिया। चिंकी कांप रहा था। भोलू ने उसे अपनी बड़ी सी छाती से लगा लिया ताकि उसे गर्मी मिल सके। फिर वो उसे सुरक्षित जगह पर ले गया। ये सब देखकर बाकी जानवर हैरान रह गए। उन्हें पहली बार समझ आया कि भोलू डरावना नहीं बल्कि बहादुर और दयालु है। कुछ दिनों बाद फिर एक समस्या आई। जंगल में खाने की कमी होने लगी। फल कम हो गए थे। छोटे जानवर भूखे रहने लगे। भोलू ने सोचा कि वो कुछ करे। वो जंगल के उस हिस्से में गया जहाँ ऊंचे पेड़ों पर अभी भी फल लगे थे। अपने लंबे कद की वजह से वो आसानी से फल तोड़ सकता था। उसने ढेर सारे फल इकट्ठा किए और सब जानवरों में बांट दिए। धीरे धीरे सबके मन से डर खत्म हो गया। अब बंदर उसके कंधों पर बैठते, हिरन उसके साथ नदी तक जाते और चिंकी खरगोश तो उसका सबसे अच्छा दोस्त बन गया। एक शाम जब सूरज ढल रहा था और आसमान सुनहरा हो रहा था, सभी जानवरों ने भोलू के लिए एक छोटा सा उत्सव रखा। उन्होंने फूलों की माला बनाकर उसके गले में डाली और कहा, तुम सिर्फ बड़े नहीं हो, तुम्हारा दिल भी सबसे बड़ा है। भोलू की आंखों में खुशी के आंसू आ गए। उसे आखिरकार वो मिल गया था जिसकी उसे तलाश थी, दोस्ती और अपनापन। उस दिन के बाद जंगल और भी खूबसूरत लगने लगा, क्योंकि अब वहां सिर्फ पेड़ों और फूलों की नहीं बल्कि प्यार और भरोसे की भी हरियाली थी। सीख, किसी को उसके आकार या रूप से नहीं, उसके दिल से पहचानना चाहिए।